ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਹੋਸਟ ਨੀਲਮ ਕੌਰ ਅਤੇ ਮੈਂ TV84 ਦੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੱਚੋ ਸੱਚ ਵਿੱਚ। ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਹਰਮਨ ਪਿਆਰੇ ਡਾਕਟਰ ਅਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਆਓ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਅਵਰ ਸ਼ੋ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ। ਅੱਜ 20 ਨਵੰਬਰ 2014 ਪੰਜ ਮੱਘਰ ਨਾਨਕਸ਼ਾਹੀ ਸੰਮਤ 546 ਦਾ ਦਿਨ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਆਈਆਂ ਈਮੇਲ ਅਤੇ ਮੈਸੇਜ ਨਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੋ ਅੱਜ ਦਾ ਕੋਈ ਅਹਿਮ ਮੁੱਦਾ। ਬੀਜੇਪੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣਨ ਦੇ ਪਹਿਲੇ 5 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਨੀਫੈਸਟੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਏਜੰਡਾ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਡਿਕਲੇਅਰ ਕੀਤਾ, ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਬਿਯੋਂਡ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਕਾਰਵਾਈਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਜੀ, ਪਿਛਲੀ ਵਾਜਪਾਈ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਵੇਲੇ ਇੰਟਰਲਿੰਕਿੰਗ ਆਫ ਦਾ ਰਿਵਰਸ, ਦਰਿਆਵਾਂ ਨੂੰ ਆਪਸ 'ਚ ਜੋੜਨ ਦੀ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਆਂਦੀ ਸੀ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਦੋਂ ਵੀ ਅਕਾਲੀ ਭਾਈਵਾਲ ਸੀ ਵਾਜਪਾਈ ਸਰਕਾਰ 'ਚ, ਅੱਜ ਵੀ ਨੇ, ਔਰ ਹੁਣ ਇਵੇਂ ਜਾਪਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਦੋਂ ਵੀ ਕੁਛ ਜਿਹੜੇ ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟਲ ਗਰੁੱਪ ਸੀ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਇਕੋਲੋਜੀ ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਲੋਕ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਦੀ ਪੁੱਜ ਕੇ ਵਿਰੋਧਤਾ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਕੁਛ ਸਟੇਟਾਂ 'ਚੋਂ ਵੀ ਵਿਰੋਧਤਾ ਹੋਈ ਸੀ, ਪਰ ਅਕਾਲੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹੱਕਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਕਿ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅਸੀਂ ਝੰਡਾ ਬਰਦਾਰ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਮੀਕਿਸ਼ ਜਿਹੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਤੀਕਿਰਿਆ ਦਿੱਤੀ ਸੀ। ਔਰ ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਸਮੇਂ ਦੇ ਥੱਲੇ ਜਦੋਂ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦਾ ਇੰਟਰਲਿੰਕਿੰਗ ਆਫ ਰਿਵਰ ਵਰਗੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਬਿਗ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਨੇ, ਸੋ ਬਹੁਤੀ ਅੱਗੇ ਪ੍ਰੋਗਰੈਸ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋਈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਦੀਆਂ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨਜ਼ ਲੇ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਸੀ। ਜੀ, ਹੁਣ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਦੇ ਏਜੰਡੇ ਥੱਲੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੁਛ ਖਾਸ ਗੱਲਾਂ ਨੇ, ਔਰ ਇਸ ਮਹਿਕਮੇ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਯੂਨੀਅਨ ਵਾਟਰ ਰਿਸੋਰਸ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਦੇ ਥੱਲੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਉਹਨੇ ਉਮਾ ਭਾਰਤੀ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ, ਔਰ ਕਿਵੇਂ ਹੁਣ ਇਸ ਏਜੰਡੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਉਹ ਸਤਲੁਜ ਯਮੁਨਾ ਲਿੰਕ ਨਹਿਰ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਲਾਈਨ ਸੀ, ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੌਂਗੋਵਾਲ ਸਮਝੌਤੇ ਦੇ ਥੱਲੇ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ, ਉਹ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਸਫਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਿਆ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹ ਕੇਸ ਵੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ 'ਚ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਵੀ ਕੋਈ ਫੈਸਲਾ ਦੇ ਕੇ ਫੌਜ ਲਾ ਕੇ ਜਾਂ ਦੂਸਰਾ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਬਣਾਉਣ ਤੱਕ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਐਟੀਚਿਊਡ ਹੈ। ਪਰ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੂਸਰਾ ਰਸਤਾ ਲੱਭਿਆ ਕਿ ਵੀ ਹੁਣ ਇੰਟਰਲਿੰਕਿੰਗ ਆਫ ਰਿਵਰਸ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਸਤਲੁਜ ਦਾ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਜਮੁਨਾ 'ਚ ਪਾ ਦਿਓ, ਜਮੁਨਾ ਦਾ ਪਾਣੀ ਅੱਗੋਂ ਗੰਗਾ 'ਚ ਪਾ ਦਿਓ, ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਐਂਡ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੀ ਨਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਸਤੇ ਬਣਾ ਕੇ, ਨਹਿਰਾਂ ਬਣਾ ਕੇ, ਕੋਈ ਹੋਰ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ, ਸੋ ਉਹਦੇ 'ਚ ਸਭ ਤੋਂ ਬਾਕੀ ਤਾਂ ਸਟੇਟਾਂ ਨੂੰ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਕੀ ਸਟੇਟਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਉਹ ਦਰਿਆ ਵਗਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਪਾਣੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੱਕ ਹੈ। ਪਰ ਜਿਵੇਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ 3 ਦਰਿਆ ਸਤਲੁਜ, ਬਿਆਸ, ਰਾਵੀ, ਉਹਨਾਂ ਵਿਚਲਾ ਕੁੱਲ ਪਾਣੀ 16.5 ਮਿਲੀਅਨ ਏਕੜ ਫੀਟ, ਉਸ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ 8.5 ਮਿਲੀਅਨ ਏਕੜ ਫੁੱਟ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਰਾਜਸਥਾਨ ਲਿਜਾ ਰਿਹਾ, 3.5 ਹਰਿਆਣਾ ਲਿਜਾ ਰਿਹਾ, ਬਾਕੀ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਔਰ ਕੁਛ ਹਿਮਾਚਲ ਔਰ ਕੁਛ ਦਿੱਲੀ ਕੋਲ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਰਿਵਰ ਵਾਟਰ ਅਵਾਰਡ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਕਿਵੇਂ ਉਹਨੇ ਕਰਪੂਰੀ 'ਚ ਆ ਕੇ ਟੱਕ ਲਾ ਕੇ ਸਤਲੁਜ ਯਮੁਨਾ ਲਿੰਕ ਨਹਿਰ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਪਰ ਉਹ ਜੁਝਾਰੂ ਸੂਰਮਿਆਂ ਨੇ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕਰਕੇ ਉਸ ਮੂਵ ਨੂੰ ਰੋਕਿਆ। ਪਰ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਇਹ ਇੰਟਰਲਿੰਕਿੰਗ ਆਫ ਰਿਵਰਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਸ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਹੋਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹੀ ਦਰਿਆ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਜਾਣੇ ਨੇ, ਬਾਕੀ ਤਾਂ ਨੋਨ ਰਾਈਪੇਰੀਅਨ ਸਟੇਟਸ ਨੇ, ਨਾ ਬਿਆਸ ਨਾ ਰਾਵੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਹਰਿਆਣੇ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ, ਨਾ ਉਹ ਰਾਜਸਥਾਨ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 3 ਰੋਜ਼ਾ ਕਾਨਫਰੰਸ, ਜਲ ਮੰਥਨ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਨਾਂ ਥੱਲੇ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਆਫ ਵਾਟਰ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਨੇ ਔਰਗਨਾਈਜ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਉਦਘਾਟਨ ਕਰਨ ਉਮਾ ਭਾਰਤੀ ਆਈ, ਔਰ ਉਹਦੇ 'ਚ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਦਰਿਆਵਾਂ ਦਾ 90% ਪਾਣੀ ਹੈ ਇਹ ਵੇਸਟ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਤੇਜ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪੂਰਾ ਕਰਾਂਗੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਨੇ ਉਹ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਹੋ ਸਕਣ, ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਖਾਮ ਖਾ ਜਿਹੜਾ ਜਾ ਕੇ ਦਰਿਆਵਾਂ ਦਾ ਸਮੁੰਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਬਚਾਇਆ ਜਾ ਸਕੇ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਨੁਕਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵੇਲੇ ਟਕਰਾਅ ਦਾ ਕਾਰਨ ਬਣੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਤਾਂ ਬੀਜੇਪੀ ਰੈਸਟਲੈਸ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਵੇਂ ਹੜੱਪਣਾ ਹੈ, ਉਸ ਦੇ ਲਈ ਕਿਵੇਂ, ਅਸੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਡੇਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਿਰਫ ਅਲਾਇੰਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਹੁਣ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਉਹ ਡੇਰਿਆਂ ਦੀ ਸਪੋਰਟ 'ਤੇ ਆ ਗਏ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਉਸ ਮਿਸਟਰ ਚੁੱਗ ਜਿਹੜਾ ਜਨਰਲ ਸੈਕਟਰੀ ਹੈ ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ, ਉਹਨੇ ਬਾਦਲ ਨੂੰ ਚਿੱਠੀ ਲਿਖੀ ਹੈ ਕਿ ਜੀ ਤੁਸੀਂ
क्रश कर रहे हो जिहड़ी है रिलीजन दी फ्रीडम, कॉन्स्टिट्यूशन दे थले हर कोई आजाद है, और डेरियां दे लोग पंजाब दे विच जिहड़े ने बड़े डर थले रह रहे ने सिख रेडिकल्स दे, और इनू करैक्ट करो। सो जाहर है भी एक पासे उन्होंने ये धार्मिक फ्रंट खोल के जिहड़ा गुरु ग्रंथ गुरु पंथ दे उत्ते हमले दी लाइन है उसनू अगे स्टेप अप किया होया, और दूसरा हुण जिहड़ा अकाली दल दा इकोनॉमिकल एजेंडा, क्योंकि धर्म युद्ध मोर्चे की जे कोई की मंग सी तां उह पंजाब दे दरियाई पाणियां दे बारे राइपेरियन लॉ, इंटरनेशनल राइपेरियन लॉ है, और राइपेरियन लॉ ये है भी जिहड़े सूबे जां जिहड़े देश जिन्हां दरियावां दे कंढे ते ने, जदों दरियावां च हड़ आउंदे ने सब तों ज़्यादा नुकसान उहनां नूं हुंदे, सो उहनां दा ही उस पाणी दे उत्ते हक है। सो हुण इन्हां ने जदों इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर्स की गल हुंदी है तां इह जिहड़ा इंटरनेशनल राइपेरियन लॉ है और इहदे नाल ही जुड़िया होया ईवन भारत का अपना कॉन्स्टिट्यूशन है, जिस कॉन्स्टिट्यूशन च भी दरियाई पाणियां दे उत्ते सूबियां दा हक मन्निया होया है, इहनूं भी टोटली फलाउट करना। सो असीं समझदे हाँ भी इहनां दे मूँह ते चपेड़ पै रही है बादलकियां दे, और इहदे थले पंजाब दे हित जिहड़े ने आउण वाले समें च होर भी बड़ी बुरी तरह कुचले जाण वाले ने, पर ये जिस कदर बिल्कुल बेहयाई दे नाल इस सारे दे उत्ते कोई रिएक्ट करन तो कोई भी रिएक्ट करन तो इनकारी ने। अब बादल दा एक दो ढाई मिनट दा क्लिप पंजाब स्पेक्ट्रम ने भी पाया अपने वैबसाइट ते होर पासे भी आया, और उहदे च उहनूं उह पत्रकार बार बार पुछ रही है कि बीबी पत्रकार उहनूं पुछ रही है कि जी ये जिहड़ा तुहाडे बारे सिद्धुआं वल्लों जां दूजियां वल्लों क्या जा रहा है इस बारे, नहीं जी मैं कुछ नहीं कहना जी, सिद्धू बड़ा महापुरख है जी। वो फिर वो कह रहे हैं जी कि वह बीबी कहती है कि तुम इन्ना डिफेंसिव क्यों हो रहे हो, क्योंकि जिस तरीके दे नाल सारा चल रहा है इस बारे कुछ तो कहो, नहीं जी मैं कुछ नहीं कहना जी मैं। फिर किसी ने उन्होंने होर पत्रकार ने पूछे कि जी RSS का प्रचार बड़ा वध रहा है पंजाब च, मैं की कर सकदा जी, तुसी भी प्रचार कर लो, मैं कहड़ा तुहानू रोक सकदा जी। सो जदों हुण इस किस्म दा जिन्हों अंग्रेजी च ट्रायल बैलून कहिंदे ने, जदों भी दुश्मन तुहाडे ते वार करदा मार करदा तुहाडे, उह पहलां ट्रायल बैलून सुटदा जी, उह गुब्बारा सुटदा टैस्ट करन लई, देखदा भी तुसी किन्ने क पाणी चो, ते जे तुसी उस नूं सहि जांदे हो तो फिर उन्होंने लगता है कि भाई नहीं है हुण इन्हां नूं धरड़ दिओ। तो असीं समझदे हां भी उन्होंने ट्रायल बैलून वाले पार्ट पहलां ट्राई कर लए ने, जिवें पंजाब दे विच किवें दलित पापूलेशन और दूसरी मुखधारा सिखां नूं लड़ाणे तलण पिंड दे विच जिस तरीके दे नाल उस टकराव की शुरुआत हुई वो एक इन्हां दा पहला पार्ट सी। फिर इन्हां ने रापुर बल्लांवाला जिहड़ा ऑस्ट्रिया दे विच मारिया गया, उस तों बाद जिवें उस धिर नूं बिल्कुल खुली छुट्टी दित्ती और जिवें उन्होंने तबाही मचाई, लेकिन इहदे बावजूद सारे केस भी वापस हो गए, कोई आंसरेबल नहीं होया, ये भी उन्होंने देख लिया, और हुण जिहड़ा वह इलैक्शन मैथमैटिक्स भी अपना कैलकुलेट कर रहे ने वो इसे ते ही आधारित है। और मैं समझदा भी ये 3 रोज़ा कॉन्फ्रेंस का रखना भी, और ये कहना कि जी ये इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर्स ये साड़ी हुण पहल है, ये भी इन्होंने इस मुद्दे के उत्ते लै आंदे। और असी कल भी गल की सी भाई गुरबख्श सिंह होरां दे वर्त दे हवाले नाल भी कि किवें राष्ट्रीय सिख संगत दे वैब पेज दे उत्ते जिहड़ी है वह पिक्चर जिहदे च कि भाई गुरबख्श सिंह भी बैठे हुए ने उन्हां दे नाल, जिहड़ा दिल्ली दे विच उन्हां दे जिहड़े दफ्तर दा उद्घाटन होया, हालांकि अज ही उन्हां दे किसी सिंह वल्लों स्पष्टीकरण उहदा आया है कि जी उह तां सानूं किसी बंदे ने कहा सी कि असीं ये जिहड़ा तुहानूं राजनाथ सिंह नाल मिला दिंदे आ जिहड़ा होम मिनिस्टर है, जिहड़े जेलां च बंद सिंह ने उन्हां दी रिहाई लई यतन कीता जाए, उन्होंने सानूं दिल्ली सद्दिया, फिर उन्होंने सानूं उत्थे सद लिया, उत्थे सानूं पता लग्गा जी समागम हो रहा है, और उन्होंने जिहड़ा उन्होंने भाई गुरबख्श सिंह जी नूं सन्मानित कीता और असी उत्थों आ गए। उस तों बाद भी सी अगले दिन जां कोई असी नहीं गए, हुण चलो उन्होंने ये स्पष्टीकरण देण दा हक है, पर कुल मिला के मैं समझदा भी इस सारे दे नाल उन्होंने अपनी पोजिशन कमजोर की है। पर दूसरे पासे तुसी इन्हां दी स्मार्टनेस देखो राष्ट्रीय सिख संगत वालियां दी, उन्होंने एक पासे इहदे नाल अपनी क्रेडिबिलिटी बनाई, क्योंकि कल्ला उत्थे गुरबख्श सिंह नहीं गया है, उस राष्ट्रीय सिख संगत दे दफ्तर दे उद्घाटन दे उत्ते दिल्ली गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी दा जनरल सैकटरी मनजिंदर सिंह सिरसा, और मनजिंदर सिंह सिरसे दा दिल्ली कमेटी च उही रोल है जो पंजाब च बिक्रमजीत सिंह मजीठिए दा अकाली दल दीआं सारीआं एक्टिविटीज़ दे हवाले नाल, पावरफुल मैन।
वाइस प्रेसिडेंट गया उन्हां दा दिल्ली कमेटी दा, एक मैंबर भी दिल्ली कमेटी दा गया। सो एक पासे उन्होंने सिखां दे विदिन अपनी जिहड़ी है वह घुसपैठ की, दूसरे पासे हुण जिस तरीके दे नाल जिहड़ियां मंगां जेलां चों सिंघां नूं छडाण दीआं ने उहदे लई जिवें आरपी सिंह मैणी चेचा उत्थे गया कि जी मैं तां कमलनाथ दा दूत बन के आया, मंगा लै लईआं, बीजेपी ने कहा जी असीं बिल्कुल हमायत करदे हां जिन्हां ने सजावां पूरियां कर लईआं, बाहर आना चाहिए। सो यह सारा ये हुण इकोनॉमिकल एजेंडा दरियावां दे पाणियां वाला, सो यह पार्ट जिहड़ा मैं समझदा भी इस दे बावजूद जे बादल और उहदे आले दुआले नूं यह लगता है कि भी चुप करके बह जाना जिहड़ा जां रिएक्ट ना करना और सही जाना हर किस्म की ह्यूमिलेशन ये सोल्यूशन है, तो फिर मैं समझदा भी इस तो भी बदतर जिहड़ी है वो सिचुएशन साडे सामने आउण वाली है जी। दूसरा इशू जिहड़ा मैं समझदा कि ऑफ इंपॉर्टेंस अज गल करनी बनती है, हालांकि समय समय इस दे उत्ते असीं अपनी टिप्पणी करदे हां, नानकशाही कैलेंडर दा मुद्दा जी कि किस तरीके दे नाल मूल नानकशाही कैलेंडर 2003 दा हिंदूकरण किया गया, किवें अखौती संत समाज ने आरएसएस दी खेड खेडदिआं इस विच सोधां दे नां थल्ले की कुछ किया और उहदे नतीजे हुण सामने आ रहे ने। उदों भी जिहड़े सियाणे बंदे बिना किसी लग लबेड़ दे ने उन्हां दा इह कहिणा सी कि जी इह तां इहनां ने ना इस नूं कां रहिण दित्ता है ना हंस रहिण दित्ता है, और ये जिहड़ा विच डेटा लिया के उन्होंने सारा जिहड़ा कैलेंडर दा बेस सी, क्योंकि बिक्रमी कैलेंडर जां हिंदू कैलेंडर ल्यूनर बेस्ड है, इहदा बेस सोलर है, सूरज है जी। और जिहड़े 12 महीने जां जिन्हां नूं संगरांद कहा जांदा है उहदी कैलकुलेशन सोलर कैलेंडर दे नाल कीती हुई सी, उहदा इत्थे बेस्ड है कैलेंडर सी। इन्हां ने संगरांदा हलाइयां सारियां नवें ना उहदे सोधां दे नां थल्ले, फिर जिहड़े मुख गुरपुरब सी जिवें दसवें पातशाह दा प्रकाश पुरब सी, गुरु ग्रंथ साहिब दा गुरगद्दी दिवस सी, दसवें पातशाह दा ज्योति जोत समाण दा दिवस सी, ईवन खालसा साजना दिवस सी, विसाखी, गुरु अर्जन साहब दा शहीदी दिन सी, उह हिला के उन्होंने कहा जी बाकी कोई नहीं रहण दिओ जी मूल नानकशाही कैलेंडर वाल। हुण इह जदों डेटा हिलियां ने इह तां ल्यूनर कैलेंडर है, इह आ के कदे हुण गुरु नानक साहब दा प्रकाश पुरब जिहड़ा ऐतकी 7 नवंबर नूं सी, अगले साल जिहड़ा उह 23-24 नवंबर नूं है जा के, उह तां कि 15-20 दिन अगे हिल हुल जांदा है। हुण जिहड़ियां फिक्स डेटां रखियां होईयां उह तां फिक्स ने जी, जिवें जे छोटे साहिबजादियां दा शहीदी दिन और हुण जिहड़ी गड़बड़ होई है और जिहदे करके फिर इह डिबेट च आई है जी कि इहनूं मूल नानकशाही कैलेंडर लागू करो, कि 28 दसंबर नूं छोटे साहिबजादियां दा शहीदी दिन है जी, और उसे दिन ही दसवें पातशाह दा, क्योंकि हुण हिलाया होया उहनूं ल्यूनर कैलेंडर नाल रख्या होया हिंदू कैलेंडर नाल उह घुम्मदा रहिंदा, कई वारी हुण ऐतकी 2 आ गए जनवरी च असीं मना के हटे दसवें पातशाह दा प्रकाश पुरब, हुण 28 दसंबर नूं आ गया, हुण 28 दसंबर नूं ही छोटे साहिबजादों का शहीदी दिन है, और ये किन्नी इंपॉर्टेंस का दिन है कि हुण जिथे शहीदी जोड़ मेले होंदे ने सरहंद नूं सभा भी कहिंदे ने उत्थे तां सारा सारा हफ्ता लोग जिहड़े ने उह जमीन ते सौंदे ने और उह सारे नूं लखां लोग उस छोटे साहिबजादों के शहीदी समागम च जांदे ने। हुण इह इक डिलेमा है कि भी उह साहिबजादियां दे शहीदी दिन दे विच पार्टिसिपेट करन जां उस भावना नाल होण जो जिस जुल्म दा शिकार होए, जां दसवें पातशाह दा प्रकाश जिहदे च असीं आतिशबाजी भी करदे हैं, रोशनियां भी करदे हैं, मोमबत्तियां भी जगांदे हैं, प्रकाश दे नाल गुरु नानक साहब दा प्रकाश होए दसवें पातशाह दा, उहदे नाल भावें इहदा कोई गुरमत कोई थां नहीं है पर इक सैलीब्रेशन भी जोड़ी हुई है। सो हुण जिहड़े जथेदारां ने मीटिंग कीती पिछले दिनां च उहदे च उन्होंने कहा जी ये ठीक है भी ये दोनों इको दिन आ गए, सो हुण ये करन सिख संगतां कि जिहड़ा दसवें पातशाह दा प्रकाश पुरब है 7 जनवरी नूं मना, और हुण जिहड़ी हुण इत्थे भी फलोरिडा के किते उन्हां दी सानूं क्वेरी आई कि जी 5-6 जिहड़े दिन ने उह दिओ फिक्स जिहड़े ने सिखां दे तां कि जिवें ज्यूइश जां क्रिश्चन जां दूसरिआं नूं उह रैकगनाइज करते हैं स्कूल बोर्ड चो सिख डेज नूं भी करना चाहते हैं ता कि जे सिख बच्चे बच्चियां उदन छुट्टी लैना चाहन तो उन्होंने वो मिल सके। हुण साडे कोल एक भी दिन इन्हां ने सारे दिन हिला दिते ने, ना गुरु नानक साहब का प्रकाश जे तुसीं दिओगे एक बारी तो चल जाएगा कि भई ये
7 नवंबर है जी, हुण अगली बारी 24 नवंबर नूं उन्होंने हर साल थोड़ी बदलने। जी जी सो जिहड़े साडे मुख दिन ने ना गुरु नानक साहब का प्रकाश, ना दसवें पातशाह का प्रकाश, ना साडा जिहड़ा ये खालसा साजना दिवस, ना होला महला, ना पंजवें पातशाह का शहीदी दिन। सो नतीजे के तौर पर असीं उन्होंने कह दिता है कि जी ये ल्यूनर दियां ये डेटा ने, पर सानू पता है कि भी इदां नहीं हुंदा। इत्थे जे हुण क्रिसमस की डेट फिक्स है तो फिक्स है, वैटन डे फिक्स है तो फिक्स है, छुट्टियां जड़ियां ने वो 20-20 साल पहला लोगों ने प्लैन कीतियां होंदियां ने, जिन्हां ने वड्डे फंक्शन करने होंदे ने, जिहड़े एनुअल सेंचुरीज और दूसरे ने, वो 10-10, 15-15 साल पहला हॉल बुकिंग होंदी है कई थावां दी। सो इहदे थल्ले हुण जथेदारां ने कहा जी 7 जनवरी नूं तुसीं कर लो, पर इहदे च वी जिहड़ा मैं समझदा वी डिसऑनेस्ट पार्ट है, ये जाणदिआं होइआं वी कि 5 जनवरी मूल नानकशाही कैलेंडर च दसवें पातशाह का प्रकाश मनिया होया, जे इन्हां च थोड़ी जिही भी इमानदारी हुंदी है, कहिंदे भी चलो 5 जनवरी कर लो तो उहदे नाल स्ट्रेंथन। पर इन्होंने कहा कि जी जे तां असीं 5 जनवरी मन लिया फिर तां गल हो गई कि भी असीं गलती कीती है सोधां दे नां थल्ले। सो इस किस्म का कन्फ्यूजन, और सरपाल सिंह पुरेवाल अजकल गए हुए ने भारत, क्योंकि पहला वो पाकिस्तान सन, सैमीनार च उन्होंने पार्टीसपेट किया जिहड़ा 12 नवंबर नूं जिहड़ा पाकिस्तान दे विच होया, उन्होंने जथेदार वेदांती साबका जथेदार जिन्होंने मूल नानकशाही कैलेंडर जिन्हों के वेले लागू होया सी, उन्होंने और दूसरे एक्सपर्ट्स ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है, उसकी कार्रवाई सारे मीडिया च आई है, अज भी ट्रिब्यून दे विच भी स्टोरी है, अजीत दे विच भी स्टोरी है कि हुण जदों संगतां तों इन्हां नूं फटकारां पै रही ने भी ये की कर रहे हो, तो मक्कड़ श्रोमणी कमेटी प्रधान कहिंदे जी साडा की है, जो सानू जथेदार कहिंदे ने असीं तो उवें ही करदे हां, तो जथेदार देखण, तो जथेदार जिहड़े ने उन्हां कोल कोई जवाब नहीं है, गोल मोड़ गल्लां कर रहे ने, उह कह रहे ने जी हाँ इहदे च जदों सोध कीती सी असीं कहा सी फिर भी सोध हो सकदी है, तो उहदे लई साडा दरवाजा जे खुल्हा असीं होर भी सोध कर सकदे हां। सो एक पासे असीं नेशन दे लई लड़ रही कौम है, किन्हां हालातां चों असीं गुजर रहे हैं, पर दूसरे पासे जिस किस्म दा ये सारा साडा लाणा जिहड़ा अज भावें धार्मिक लीडरशिप दे रोल च है जां सियासी लीडरशिप दे रोल च है, उहनां दा ये हाल देख के जिहड़ा है वह मेरा ख्याल है कि भी जिहड़ा भी कोई दूसरा गैर सिख भी जिहड़ा सिखां नाल हमदर्दी रखदा है ਉਹ ਵੀ ਤਰਸ ਹੀ ਕਰੇਗਾ ਕਿ ਵੀ ਜਾਂ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਫਟਕਾਰੇਗਾ ਕਿ ਵੀ ਇੱਡੀ ਮਹਾਨ ਕੌਮ ਜਿਹਨੇ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦੀ ਝੜੀ ਲਾਈ ਹੈ, ਜਿਹਨੇ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਇਤਿਹਾਸ ਹੈ, ਔਰ ਦੁਨੀਆ ਦੇਖ ਰਹੀ ਹੈ ਵੀ ਇਸ ਕੌਮ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਉਸ 'ਚੋਂ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਹਿਊਮਨ ਕਾਇੰਡ ਦੇ ਨਿਕਲੇ ਦੇ ਲਈ ਨਿਕਲੇ, ਮਨੁੱਖਤਾ ਲਈ ਨਿਕਲੇ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਘੁੰਮਣ ਘੇਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਇਹ ਨਲਾਇਕ ਅਹਿਮਕ ਔਰ ਬੇਈਮਾਨ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਸਾਨੂੰ ਲਿਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ 'ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤਰਸ ਕਰਨਾ ਬਣਦਾ ਜਾਂ ਫਟਕਾਰ ਦੇਣੀ ਬਣਦੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਫਟਕਾਰ ਹੀ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਪਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਤਰਸ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਹੋਏ। ਸੋ ਇਹ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ਼ੂ ਦੁਬਾਰਾ ਰੇਕ ਹੋਇਆ ਇਸ ਕੰਟਰੋਵਰਸੀ ਕਰਕੇ ਕਿ ਇੱਕੋ ਦਿਨ ਦੋਨੋਂ ਦਿਨ ਆਏ ਨੇ, ਸੋ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਵੀ ਅਜੇ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਸਿਆਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਭਾਈ ਦੇਰ ਆਏ ਦਰੁਸਤ ਆਏ, ਕਿ ਜੇ ਅਜੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਵੀ ਕੋਈ ਪੰਥ ਦੇ ਨਾਲ ਲਗਾਵ ਹੈ ਤੇ ਮੂਲ ਨਾਨਕਸ਼ਾਹੀ ਕੈਲੰਡਰ 2003 ਨੂੰ ਰਿਵਰਟ ਕਰਨ ਔਰ ਬਿਲਕੁਲ ਕਲੀਅਰਲੀ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਇਫ ਐਂਡ ਬਟ ਦੇ ਐਲਾਨ ਕਰਨ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਕੈਲੰਡਰ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਲਾਗੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਔਰ ਹੁਣ ਵੈਸੇ ਵੀ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਸ RSS ਦੇ ਕਹਿਣ 'ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸੋਧਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਥੱਲੇ ਉਸ ਦਾ ਭਗਵਾਕਰਨ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਹੁਣ ਉਹ ਵੈਸੇ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲੱਤ ਲਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਸੋ ਚੰਗਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਵੀ ਇਸ ਨਾਲ ਇਹ ਮੈਸੇਜ ਵੀ ਜਾਏਗਾ, ਔਰ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਖ ਕਾਨੂੰਨ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੋਈ ਚੋਇਸ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਕਾਲੀਆਂ ਦੇ ਕੋਲ, ਅਦਰ ਦੈਨ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਰੀਅਲ ਪੰਥ ਦੇ ਇਸ਼ੂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹ ਸਟੈਂਡ ਲੈਣ, ਔਰ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਹਿਊਮੀਲੇਸ਼ਨ ਹੋਰ ਸਹਿਣਗੇ। ਸੋ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਵੀ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੌਮ 'ਚੋਂ ਭੰਬਲ ਭੂਸਾ ਮੁੱਕੇਗਾ, ਸਾਡੀ ਵੱਖਰੀ ਪਛਾਣ ਦਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਯੂਨੀਕ ਤੋਹਫਾ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਿਆ, ਇਸ ਨੂੰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਦੁਬਾਰਾ ਹਾਸਿਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਔਰ ਇਹ RSS ਨੂੰ ਵੀ ਸਟਰੋਂਗ ਮੈਸੇਜ ਆਏਗਾ। ਪਰ ਲੈਟ ਵੀ ਸੀ ਕਿ ਵੀ ਕੋਈ ਅਕਲ ਦੀ ਦਵਾਈ ਖਾਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਬਿਲਕੁਲ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਇਸ ਨਾਲ ਲੈਣੇ ਬ੍ਰੇਕ। ਵੀਅਰਸ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਛੋਟੇ ਵਕਫੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ।